तो दोस्तों आपको ये साइंस करके दिखाने वाले हैं, जो कि आप लोग वीडियो में देख के कहेंगे वाह। दोस्तों हमने A4 शीट की इतनी लंबी सी पूंछ बना ली है, और क्या होगा हेडर के सामने लगाएंगे इसको जब। और दोस्तों इसको चालू करके देखते हैं। दोस्तों उड़ रही तो ये क्यों उड़ रही है, इसमें कौन सा फिजिक्स का कॉन्सेप्ट लग रहा है।